दोस्तों एक बात सोचिए, अगर किसी मूवी में पूरी की पूरी मूवी में आपको कहीं पर भी कोई साउंड इफेक्ट सुनाई ना दे तो वो मूवी आपको कैसी लगेगी। मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर किसी मूवी में कोई साउंड इफेक्ट यूज़ ना किया जाए तो फिर वो मूवी कैसी लगेगी। बिल्कुल बेकार लगेगी। ठीक है, ऐसी हमारी यूट्यूब वीडियोस होती है। अगर इन वीडियोस में हम साउंड इफेक्ट्स यूज़ नहीं करते, चाहे वो किसी टेस्ट के साथ करना हो, चाहे वो किसी क्लिप के साथ करना हो, अगर हम साउंड इफेक्ट यूज़ नहीं करते अपनी वीडियो में तो हमारी वीडियो बिल्कुल बेकार हो जाएगी। साउंड इफेक्ट्स की बहुत बड़ी अहमियत होती है एक अच्छी वीडियो बनाने में। जैसा कि अभी आप देखेंगे यहाँ पे मैं एक टेस्ट यहाँ पे लेकर आता हूँ और विदाउट साउंड इफेक्ट लेकर आऊँगा, उसके बाद मैं विद साउंड लेकर आऊँगा, तो आप दोनों में अंतर देखिएगा। तो अब देखिए यहाँ पे एक टेक्स्ट आ रहा है, तो ये था विदाउट साउंड इफेक्ट। अब देखिए इसी टेक्स्ट में मैं कुछ साउंड लगाता हूँ और साउंड भी देखो। मैं आपको एक और भी बात बताऊँगा कि पहले मैं आपको ये साउंड सुना देता हूँ, तो पहले आप इस टेक्स्ट के साथ साउंड देखिए कि आपको कैसा लग रहा है। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा है विद साउंड इफेक्ट विदाउट साउंड इफेक्ट कितना ज़्यादा डिफरेंस आता है। तो जैसा कि मैं आपको पहले बताने लगा था कि देखो ऐसा नहीं होता हर एक टेस्ट के साथ कुछ भी आप साउंड इफेक्ट लगा दो, ऐसा नहीं होता। ये एक सेंस की बात भी होती है, एक इनके इमोशंस होते हैं हर एक साउंड इफेक्ट के। तो टेस्ट के साथ आपको वैसा ही साउंड इफेक्ट लगाना पड़ेगा। ये आपको धीरे धीरे एक्सपीरियंस के साथ पता चलेगा। ये एक सेंस होती है किस टेस्ट के साथ या किस क्लिप के साथ कौन सा साउंड इफेक्ट आपको लगाना है, ये भी आपको समझकर ही लगाना पड़ता है। चलिए ये सब हम फिर कभी बात करेंगे। आज इस वीडियो में मैं आपके लिए कुछ कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट लेकर आया हूँ। कॉपीराइट फ्री मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि YouTube पे काफ़ी सारी वीडियोस में साउंड इफेक्ट तो दिए जाते हैं, लेकिन बीच बीच में कुछ साउंड इफेक्ट्स ऐसे होते हैं जो कॉपीराइट फ्री नहीं होते। तो आज इस वीडियो में मैं जितने भी साउंड इफेक्ट लेकर आया हूँ ये कॉपीराइट फ्री हैं। इसमें आपको फ़नी साउंड इफेक्ट्स भी मिल जाएंगे और नॉर्मल वीडियोस के लिए जो साउंड इफेक्ट होने चाहिए जो आपके टेस्ट के साथ अच्छे से मैच हो और आपके क्लिप्स के साथ भी मैच हो, तो वो मैंने कुछ साउंड इफेक्ट इस वीडियो में दिए हैं। तो आप इनका यूज़ कीजिए। जितने भी मैं साउंड इफेक्ट दूंगा इनको डाउनलोड करके रख लीजिए और अपने कंटेंट में यूज़ कीजिएगा। तो चलिए अब मैं आगे आपको साउंड इफेक्ट देता हूं और साउंड इफेक्ट के बाद मिलते हैं वीडियो के लास्ट में। तो दोस्तों ये थे कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट्स। आप इनका यूज़ कीजिए, आपको कोई भी कॉपीराइट का इशू नहीं आएगा, कॉपीराइट फ्री है। अब थोड़ा सा सेंस के साथ यूज़ कीजिए इन साउंड इफेक्ट्स को अपनी वीडियोस में। आपके पास यूट्यूब शॉर्ट्स है, आपके पास लॉन्ग वीडियो है, आप इनका यूज़ ज़रूर से किया करें। टेस्ट के साथ क्लिप्स के साथ इनका यूज़ ज़रूर से किया करें। ठीक है, तो आज इस वीडियो में मुझे ये साउंड इफेक्ट ही देने थे, सो दिए।
और आपके माइंड में कुछ डाउट्स वगैरह चल रहे हैं तो वो आप पूछ सकते हैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में। तो मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।